हाय दोस्तों, आज हम सिखाएंगे आपको ग्लैमर सुपर स्प्लेंडर हीरो पैशन प्रो बाइक में ब्रेक शू डालना, यानी कि ब्रेक रिपेयर करना, जिसमें कि ब्रेक आवाज़ करते हैं। उसका उपाय हम आपको बताएंगे। देखिए, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट करता हूं मैं कि आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए और अपने दोस्तों के साथ वीडियो को शेयर करें। दोस्तों, हम सिखाएंगे। आप देखिए, पहले हम इस नट को खोल लेंगे पूरा। दोस्तों, हमने ये वाला नट निकाल लिया है। अब हम इसका नीचे वाला नट निकालेंगे, जो कि 12 नंबर आने से 13। दोस्तों, कुछ इस प्रकार हमने नट निकाल लिया और हम इसको बाहर कर देंगे पूरा। और अब हम इसका ब्रेक ढीला करेंगे, जिससे कि हम ड्रिम प्लेट को बाहर निकाल सके। दोस्तों, हमने इसको पूरा बाहर निकाल लिया है। इसके दोनों नट अब ये पूरा लूज है। इससे क्या है, हम इसको बाहर निकाल के ब्रेक शू अच्छे से फिटिंग हो जाएंगे। धन्यवाद। दोस्तों, कुछ इस प्रकार से हम इस नट को ऐसे बाहर निकालेंगे। इसमें दोस्तों, अब हम इसका पहिए को बाहर निकाल लेंगे। इस तरीके से पहिया बाहर आ चुका है हमारा। अब देखिए आप, ये पूरा निकल चुका है हमारा। इस प्रकार से ये देखिए पूरा बिल्कुल सही वही चल। दोस्तों, कुछ मैकेनिक भाई क्या करते हैं, हमारे इसको ठीक तरीके से साफ नहीं करते हैं। इसके बाद में इसमें मतलब एक पत्ती का टूका होता है फनर का, आरी काटने वाली, उससे गैस में स्क्रीच कर देते हैं। ये देखिए, ये हमारे इस भाई ने कहीं और रिपेयर करवाई होगी और इसमें स्क्रेच आ रहे हैं ये इस प्रकार के। इससे ये अब ख़राब हो चुका है। इतना ख़राब नहीं हुआ, काम चल जाएगा, बट कभी दिक्कत देती है। इसकी वजह से क्या आवाज़ करने लगती है गाड़ी। इसको हम कपड़े से साफ कर लेंगे। दोस्तों, अब हम इसका आपको सही तरीका बताएंगे। हमें कट मारने की बजाय हमें क्या करना चाहिए, इसमें हमें करना चाहिए, रेतमाल होता है जो कि 5 नंबर 10 नंबर आता है रेतमाल, उससे हमें इसको पूरा घिसना चाहिए। उससे अच्छा कोई उपाय नहीं होता, जिससे आपके ब्रेक्स आवाज़ भी नहीं करेंगे, बरसात में आवाज़ करने लगते हैं वो भी नहीं करेंगे, एकदम सही रहेगी आपकी गाड़ी। आपका आप नया जैसा बना रहेगा, जैसा कि कंपनी से आता है। ध्यान रहे आपको, आप रेतमाल से ही इसको क्लीन करवाएं। अगर रेतमाल नहीं हो तो आप इमरजेंसी में कट भी मार सकते हो। कुछ इस प्रकार से आपको पूरा साफ करना है रेतमाल की सहायता से। दोस्तों, ये देखिए, अभी हमने इसको पूरा घिस के क्लीन कर दिया पूरी तरीके से। अब आती है बारी हमारी ड्रीम प्लेट में ब्रेक शू लगाने की। हम आपको ड्रीम प्लेट की तरह, ये देखिए ड्रीम प्लेट की क्या कंडीशन है। और हम इसमें अब नए ब्रेक शू डालेंगे कुछ इस तरीके से। पहले तो हम इन ब्रेक शू को निकाल लेंगे। कुछ इस प्रकार हम ब्रेक शू को निकाल लेंगे, पैर से इसको दबा कर इसको इस प्रकार। ये देखिए, हमारे ब्रेक शू निकल चुके हैं, जो कि पूरी तरीके से पानी जाने की वजह से पूरी तरीके से ये खराब हो चुके हैं। इसकी स्प्रिंग्स निकाल लेंगे। कोई सी कंपनियों में क्या होता है, जो कि महंगे वाले होते हैं, उसमें स्प्रिंग्स भी आती है साथ में, बट इसमें स्प्रिंग नहीं है। ये साथ में स्प्रिंगों को हम निकाल लेंगे कुछ इस प्रकार। अब स्प्रिंग को हम निकाल लिया हमने। अब हम स्प्रिंगों को अच्छी तरीके से साफ कर लेंगे। दोस्तों, ड्रिम प्लेट को हम पेट्रोल की सहायता से इसको अच्छे तरीके से साफ कर लेंगे, बिल्कुल क्लीन। पेट्रोल से आप इसको बढ़िया साफ कर लीजिए, जिससे कि इसमें जो भी मटेरियल होगा, मिट्टी वगैरह, वो बढ़िया तरीके से साफ हो जाएंगे। और ड्रिम प्लेट के साथ साथ थोड़ा स्प्रिंग में भी हम पेट्रोल लगा देंगे। ठीक है दोस्तों, देखिए, हमने आपको बिल्कुल क्लीन कर लिया है। हमने आपको पहले बता दिया था कि इस प्रकार से हमें क्लीन करना है।
अब हमने इस ड्रीम प्लेट को बिल्कुल एकदम क्लीन कर लिया था। इसके बाद में हमने इसमें ब्रेक शू लगा दिए और ब्रेक शू में ये देखिए हमने ग्रीसिंग कर दी है इसमें, और ब्रेक शू हमारे बिल्कुल सही तरीके से लग चुके हैं। तो ये देखिए अब भी बिल्कुल क्लीन हुआ है, जिससे कि क्या रेतमाल से इसमें दिक्कत नहीं आती है। ब्रेक शू को देखिए आप, बिल्कुल क्लीन हुआ है, इसमें ग्रीसिंग लग रही है यहाँ पे, और इसी प्रकार से आपको लगाने हैं, बिल्कुल भी अलग तरीके से नहीं करना है। और देखिए अब हम कुछ इस प्रकार से पहिए को फिटिंग कर लेंगे। देखिए अभी लगा देते हैं। ये हमने ड्रीम प्लेट को इसमें लगा दिया है, ये पूरा सही तरीके से लग चुका है। ये देखिए ब्रेक एकदम टाइट है। कपलिंग रबड़ हमारी ये इस प्रकार से लगा दी हमने, चारों कपलिंग रबड़ लगी हुई है। देखिए पहिए को थोड़ा ऊपर लेकर हम इसमें फिटिंग कर देंगे। ये देखिए दोस्तों, पहिया हमने इसमें अभी फिटिंग कर दिया, ये पुश कर दिया अंदर की साइड, और एक्सल को हम अभी आराम से आस्ते आस्ते ठोक देंगे एक्सल को हम। ये देखिए इसमें ग्रीस लगा लिया था हमने थोड़ा एक्सल में, इसलिए उस पर क्या होता है, अच्छा होता है। अब हम इस गुल्ली को लगाएंगे। थोड़ी इसमें लगने में दिक्कत आ रही है, क्योंकि ये इस बाइक की गुल्ली नहीं है, ये अदर बाइक की गुल्ली है, इसको फिर भी लग जाएगी थोड़ा। ये देखिए इस गुल्ली को हमने इस प्रकार लगा दिया, थोड़ा सोकर को हमने बाहर की साइड पुश किया था, अंदर से बाहर की ओर दबाया था। ये हमने इसमें ये नट कस दिया है कुछ इस प्रकार से। नट को हमें फुल टाइट करना, नट बिल्कुल भी लूज नहीं होना चाहिए, क्योंकि उससे आपको दिक्कत आ सकती है, एक्सीडेंट वगैरह हो जाए, पहिया वगैरह निकल जाए। नीचे वाला नट हम लगाएंगे ड्रीम प्लेट को जिससे सपोर्ट मिलता है, वो वाला नट हम 12 नंबर पाने से कस देंगे कुछ इस प्रकार से। देखिए दोस्तों, आपको बिल्कुल ऐसे ही करना है। ध्यान रहे नट ढीला नहीं रहना चाहिए, कोई सा भी नट आपका लूज नहीं होना चाहिए। अब हम ब्रेक रोड का कनेक्शन ड्रीम प्लेट से करेंगे। पहले हम एक 10 नंबर वाइजर लगा लेंगे, जो कि उसी में से निकला था। अब हम स्प्रिंग लगाएंगे। स्प्रिंग लग चुकी है। अब हम इसमें इसकी गुल्ली लगा देंगे। इससे कुछ भी बोल सकते हो आप, इसमें सपोर्टर बोल सकते हो। गुल्ली लगाने के बाद हम इसमें ये 10 नंबर नट हम इसमें लगा देंगे। नट को हमें हमारे आराम से, जितना कि हमें गाड़ी का ब्रेक टाइट चाहिए उतना ही टाइट रखना है। आप ब्रेक चेक कीजिए, बार बार चेक करके आपको लगाना है। पूरी तरीके से आप ब्रेक चेक करने के बाद संतुष्ट हो जाए आप, तब जाके आपको फिक्स करना है। ये देखिए हम संतुष्ट हो चुके हैं इससे, कुछ इस प्रकार से ये हमने लगा दिया है। आपको बिल्कुल ऐसे ही लगाना है दोस्तों, बिल्कुल नट ढीला नहीं रहना चाहिए। एक बार मैं फिर से कह रहा हूँ, कोई सा भी नट लूज नहीं होना चाहिए। और हाँ, एक बात और, एक रिक्वेस्ट करता हूँ आपसे, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन दबाना ना भूलिए, बेल आइकन प्रेस कीजिए, ऑल के बटन पर क्लिक करें, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें एवं कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। और कमेंट कर हमें बताएं आपको अगली वीडियो किस